आज के इस वीडियो में GIT-14 के बारे में बात करने जा रहे हैं। क्या आप महसूस कर सकते हैं कि आजकल काम की जल्दी में व्यायाम की कमी और जंक फूड के अलावा किसी विकल्प की कमी है? डॉक्टरों के अनुसंधान बताते हैं कि जंक फूड खाना ही बीमारियों का मुख्य कारण है। कारखानों और वाहनों से निकला धुआं और जंगलों को काटने से हुई पॉल्यूशन से कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा हो गई है, जो हमारे शरीर में एसिडिटी का कारण बन रही है। कार्बन डाइऑक्साइड पानी से रिएक्ट करके एसिड बनाती है और यहाँ से शुरू होती है हमारे शरीर की एसिडिटी। ये एसिडिटी हमारे पेट को ही नहीं बल्कि हमारे सभी अंगों को भी इफेक्ट करती है, जिससे हम मोटापे, डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर, आर्थराइटिस और कैंसर जैसी कई क्रॉनिक बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। एसिडिटी को हम pH के स्केल से नापते हैं, जिसकी बॉडी में नॉर्मल सीमा है 7.35 7.45। अनुसंधानों के अनुसार एक pH कम होना 10 गुना एसिडिटी के बराबर होता है। कई एसिडिटी रोकने की दवाइयाँ सिर्फ पेट के एसिड को रोक के आपको आराम का अनुभव करा सकती हैं, पर इनके गंभीर साइड इफेक्ट हैं, इनसे बचें। GIT-14 हमारे शरीर में एसिडिटी कंट्रोल के लिए एक संपूर्ण हर्बल फार्मूला है, जो बिना किसी भी खतरे के एसिडिटी से राहत प्रदान करता है। GIT-14 पौधों के एक्सट्रैक्ट से बना व बाहर के किसी भी केमिकल से फ्री एक शुद्ध प्रोडक्ट है, जो आपकी दिनचर्या का अभिन्न अंग बन के बहुत से बेनिफिट देता है, जैसे हर्बल अल्कलाइजर, एंजाइम बूस्टर, एंटीबैक्टीरियल माउथ वॉश, इम्यूनिटी बूस्टर, अर्जेंट मधुमक्खी या कोई विषैले कीड़े के डंक का इलाज, मसल पेन या जुकाम में जल्दी आराम। बहुत आसान है इसे लेना, बस 1 से 2 बूंद पानी में किसी समय भी 2 से 3 बार प्रतिदिन।